एवरीवन, आई एम सुष्मिता एंड नाउ आई एम शेयरिंग माई हॉल स्टोरी. यू मस्ट हैव हर्ड मैनी स्टोरीज, सम फन स्टोरीज, सम एंटरटेनमेंट स्टोरीज, बट नाउ यू लिसन टू अ हॉल स्टोरी. आई वॉन्ट टू शेयर माई स्टोरी. वन डे माई फैमिली मेड अ प्लान टू वेंट इन अ वेडिंग. देखो बेटा, यहाँ पे वेंट नहीं बोलेंगे. माई फैमिली मेड अ प्लान टू गो, टू वेंट नहीं. हम वेंट, हम साइन फॉर्म तब लगाते हैं पास्ट में जब हमने कोई काम किया था, ये बताना चाह रहे हैं. तो इसमें एक्शन क्या आपका? प्लान बनाना, यानी मेक. मेक इसमें एक्शन है. तो हमने प्लान बनाया था, सो वी मेड अ प्लान जाने के लिए. तो वो गए थे नहीं है, वो जाने के लिए है, तो टू गो होगा. सो वी मेड अ प्लान टू गो. वी मेड अ प्लान टू गो. फाइनली दे वेंट एंड I got perplexed what I do. Then I got perplexed what I do and I made a plan to watch a movie. Then my father is very humble and he said to me, why you are not coming with us? And I said to him, cause I was not feeling well. And my mother got anxious about me and finally why were you not feeling well? Yeah, cause I'm feeling I was feeling sick. That's why I didn't want to go with them. So okay, I was feeling sick. Yeah, I was not feeling well. Isko thoda ek dusre tarike se bol sakte ho. I was feeling low that day. ठीक है ना. लो फील करने का मतलब वही, थोड़ा बीमार सा, थका थका सा महसूस करना. डेड एज डोडो थोड़ा ज्यादा अलग सेंस में हो जाता है. ठीक है, वो भी कह सकते हो. वैसे आई वॉज फीलिंग डेड एज डोडो, ये भी कह सकते हो. और लो महसूस कर रही थी. सो आई वॉज फीलिंग लो दैट डे. आई वॉज फीलिंग लो दैट डे. सो आई डिडंट वॉन्ट टू गो विद देम. फाइनली दे वेंट एंड I thought an idea to watch a movie and I went towards the kitchen to take some popcorn and cold drink. Do you like popcorns? Yes, I like most popcorn. They went for movie, but you were eating popcorns. They went to in wedding. Okay, they went in wedding, but you were watching movie. I made a plan. I thought because I fed up that's why I thought to watch a movie. मैं fed up हो गई थी, ये कहना चाह रही हूँ. I got fed up. होने के लिए get लगाएंगे, get के second form, क्योंकि हम बात कर रहे हैं past की. Yeah. I got fed up. So I made a plan to watch a movie. I made a plan to watch a movie. That's why. Which movie you watch? Which movie? You watch. ये क्या होता है? Which movie did you watch? Yeah, this is the right sentence. I watched a movie that's name of Dino Shark. What time did you watch movie? Yes. I watched movie at night around 9 o'clock, 9 or 10 o'clock. So when I went towards the kitchen, I came back to take a popcorn and cold drink and I sat on sofa and switched on the TV. When I watched the movie, suddenly rained heavily, the curtains flew and the flower pot fell down due to a gust of wind. And I scared to hear the voice. Then I बुरी तरह डर जाते हैं ना, कई बार हालत पतली हो जाती है. तो scare के साथ आप death भी लगा दो, या fear के साथ. ठीक है ना. I feared to death. कैसे बोलेंगे? I feared to death. या फिर scare भी लगा सकते हो. I scared to death. तो यहाँ पे to death का मतलब ये नहीं कि मर गई थी, ठीक है ना, मौत तक. इसका मतलब क्या है? ऐसी डर गई थी कि मरने वाली हालत हो गई थी, इस सेंस में बोलते हैं. I scared to death. बिल्कुल हालत पतली हो जाना, बुरी तरह डर जाना, बिल्कुल समझ रहे हो ना. सो दैट कंडीशन इज कॉल्ड आई फियर टू डेथ. आई फियर आई हर्ट आई स्केयर टू हियर द वॉइस. एंड आफ्टर दैट आई केम आउटसाइड एंड आई सॉ दैट द फ्लावर पॉट फेल डाउन फ्रॉम द टेबल. एंड व्हेन आई
When I put the flower pot, I saw a shadow in the window pane, and I saw back there was no one. I slowly walked towards the kitchen and I opened the door. The cat jumped on me. I scared very badly and shouted. After that, I came back from the kitchen and I slowly walked towards my room. After that, I saw some mirchi, lemons and oil got under my feet, and I fell down, and I scared very badly too. Saw lemons, mirchi and oil. After that, I fell down and I got fainted. After that, my father and my family came and they switched on the lights. After that, he asked to me what happened with you, and then I said to him, there is someone. And he said to me, there is no one. This is the fear of your mind. So then I felt relaxed, and this is my story. And thank you to all to listen my story. So आपने यहाँ पे एक चीज नोट की होगी, जैसे इसने स्टोरी बताई, पास्ट की घटना बताई, दैट वाज फियरिंग एंड शी वाज अलोन एट होम दैट डे, एंड जो भी इसने कुछ बताया कि भाई हवा का झोंका आया, सो सबसे अच्छी बात मुझे इसकी लगी, आज इसने शी डिड इवन नॉट अ सिंगल मिस्टेक टुडे, शी डिडंट डू एनी मिस्टेक, राइट, शी वाज एब्सोल्युटली राइट एंड एवरी सेंटेंस वाज करेक्ट हियर टुडे. सेकंड थिंग, इट वाज देयर वाज अ ग्रेट फ्लो, शी वाज फुल ऑफ कॉन्फिडेंस. इवन जब कैमरा चल जाता तो बच्चे घबराने लग जाते, मैंने देखा, बट शी वाज स्पीकिंग वेरी वेल विद अ ग्रेट फ्लुएंसी एंड कॉन्फिडेंटली. So again, clap for her. Next thing, I know that she prepared at home. इसने अच्छे से prepare किया. ये मैं चीज़ आपको कहता हूँ, आके आप बोलने लग जाते हो, आप ढंग से नहीं बोल पाते क्योंकि आप अपनी चीजों पे, skills पे focus नहीं कर रहे. तो अपना अच्छे से topic ready किया करो ताकि आपको नए words भी मिले. इसने बोला था gust of wind, right? हवा का झोंका आया. तो ऐसे ऐसे वर्ड्स का यूज करना स्टार्ट करो एग्जैक्टली, ताकि आपकी जो लैंग्वेज उसमें एक लाइवलीनेस आ जाती है, तो एक जीवंत रूप में दिखाई देते हैं चीजें. जैसे सिंपल भी कह सकते हो कि बस हवा चली, ये हुआ वो हुआ, लेकिन एक्सप्रेशंस आपके वेरी इंपॉर्टेंट है. इंग्लिश एक्सप्रेशंस की मैं बात कर रहा हूँ, राइट. जैसे सेंटेंस को थोड़ा घुमा फिरा के बोलना स्टार्ट करो, एक हवा का झोंका आया, ठीक है ना, मैंने अचानक से महसूस किया, मेरी हालत पतली हो गई, ठीक है ना. तो इस सेंस में आप यूज करना स्टार्ट करो, और घर से इसीलिए मैं कहता हूँ प्रिपेयर किया करो, नेट है, इंटरनेट है, रिसर्च किया करो, उसके बाद अपनी स्टोरी लिखा करो. और जो भी पास्ट की स्टोरी होगी कैसे होगी, सेकंड फॉर्म में होगी. कैसे होगी, सेकंड फॉर्म. कैसे होगी, सेकंड फॉर्म. सिंपल लॉजिक है, मैं गया था, आई वेंट, मैंने देखा था, ऐसा जो भी कुछ हुआ था, आपने नोट किया, हर एक सेंटेंस में सेकंड फॉर्म लगती जा रही थी. उसके अलावा तो कोई ज्यादा था नहीं, हमारे 90% सेंटेंस सेकंड फॉर्म से ही बन जाते हैं जब हम पास्ट की कोई स्टोरी शेयर करते हैं. दूसरा, आप लोगों ने क्वेश्चंस बहुत कम किए, क्वेश्चंस अपने और ज्यादा बढ़ाओ. यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते थे, सो डिड यू कॉल योर नेबर्स, ठीक है, ये पूछ सकते हो, आप ये पूछ सकते हो, देन व्हाट डिड यू डू, देन व्हेन यू आस्क मोर एंड मोर कंडीशन, देन योर टॉक्स कैन गो इन डिफरेंट डायरेक्शंस. तो ऐसे गॉसिप्स होते हैं, कम्युनिकेशन होता है, ठीक है. और सेकंड थिंग आपने जो इम्पोर्टेंट याद रखी हो, क्या है, पास्ट को ही यूज करना है. जैसे आप लोग पास्ट को मिस कर रहे थे बार बार, सागर कर रहा था, ये लोग कर रहे थे, बाकी जो नहीं बोला था, ठीक है, पास्ट पे बार बार प्रैक्टिस करो, इतनी बार स्टोरी लिख वाली. तो आगे से मैं स्टोरी चाहता हूं तो ऐसी हो कि जो मैंने अब तक सिखाया है उन वर्ड्स को यूज करो, ठीक है, और साथ साथ कुछ नए वर्ड्स भी ऐड करने की कोशिश करो, तभी तो लैंग्वेज धीरे धीरे ब्यूटीफुल होती चली जाएगी ना. इफ यू वांट टू टेक योर इंग्लिश टू द नेक्स्ट लेवल, यू हैव टू रिसर्च ऑन दैट, ओके. जब रिसर्च करोगे तो अलग अलग वर्ड्स, अलग अलग वे ऑफ सेंटेंसेस यू विल गेट. जब मान लो मैंने घोस्ट की स्टोरी लिखनी दी है, सो पहले यूट्यूब दो चार कार्टून की देख लो, भूतों की क्या क्या सीन होते हैं, दो चार घोस्ट की इंग्लिश मूवीज देखो, क्या क्या घटना होती है, उन्हीं चीजों को ऐड करके आप एक अच्छी स्टोरी लिखी, तब आपका दिखेगा, हाँ, आपके काम में एफर्ट्स आपके दिखाई दे रहे हैं, ओके. सो ऐसे स्टोरी लिखा करो पास्ट की, अगर इंग्लिश सीखना चाहते हो तो. ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है पास्ट को प्रैक्टिस करना, एंड पास्ट मीन टू से सेकंड फॉर्म. और पास्ट में कौन कौन सी घटनाओं के ऊपर लिख सकते हैं, दुनिया भर की घटनाएं, आपकी कोई हैप्पी मोमेंट हो सकती है, फनी मोमेंट हो सकती है, कोई लाइफ में कोई एम्बैरेसिंग मोमेंट हो सकती है, कहीं आप बहुत ज्यादा खुश हो गए थे वो मोमेंट हो सकती है, बहुत ज्यादा दुखी सैड हो गए थे वो हो सकती है, कोई मूवी देखी थी वो हो सकती है, कभी फर्स्ट टाइम पिकनिक पे गए थे वो हो सकती है, टूर पे गए थे वो हो सकती है, कोई भी हो सकती है, राइट. तो ये सुष्मिता ने बहुत अच्छा बोला, सो एक बार फिर से तालियां सुष्मिता के लिए. और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो क्या कर दें, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. थैंक यू वेरी मच.